नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube के चैनल साईं जी मोबाइल रिपेयर में। तो दोस्तों, मैं गुजारिश करता हूं सभी दोस्तों से जो हमारे चैनल को देखते तो रहते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो दोस्तों, गुजारिश है मेरी कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और दोस्तों, नोटिफिकेशन के लिए जो बेल का आइकॉन है उसे दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, आज हमारे पास एक iPhone XR फ़ोन आया हुआ है जिसमें एरर 9 बन रहा है। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि एरर 9 है या 4013 4014 जो भी एरर है वो उसको कैसे रिमूव किया जाता है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं एक एक चीज़ आपको दिखाता हूँ कि एरर्स के लिए सबसे पहले क्या किया जाता है और किस तरह से पता चलता है कि ये कौन सा एरर है। तो देखिए, इस कंडीशन में हमारे पास ये फ़ोन आया हुआ है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसको फ्लैश करके। तो देखिए दोस्तों, अभी हम इसको ऑफर करके देखते हैं कि ये कौन सा एरर बना रहा है और कहाँ पे जाके ये स्टक हो रहा है। तो देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये 4013 एरर जो फ़ोन आपका बना रहा है। अगर आप इसको डायरेक्ट 3U टूल में फ्लैश करेंगे तो ये 19 पे एरर बनाएगा। तो देखिए, ये दोबारा से उसी कंडीशन पे वापस चला गया है। तो आप देख सकते हैं, बिल्कुल ब्रांड न्यू फ़ोन है। तो दिखाऊंगा मैं आपको, अगर इस कंडीशन में आपका फ़ोन चला जाता है और आपको क्या करना चाहिए। अगर आपके पास ऐसी कंडीशन में फ़ोन आता है तो आपको क्या करना चाहिए, कैसे इस फ़ोन को रिपेयर किया जाए, एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा। और कोशिश कीजिए दोस्तों कि इस वीडियो को पूरा आप देखें, कोई भी स्टेप को स्किप ना करें। अगर आप स्किप करोगे तो हो सकता है कोई काम की चीज़ जो हम दिखाते हैं वो आप मिस कर जाएं, तो आपको पता ना चले। अगर फिर भी आपको कहीं पे डाउट है तो आप हमारे व्हाट्सएप के नंबर पे आप हमको पूछ सकते हैं कि ये कैसे हुआ, या हमारे कमेंट बॉक्स में आप हमको कमेंट भी कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, हम दिखाते हैं आपको।
है।